पहले स्टेज पर बुलाना चाहूंगा मनोज बाजपेयी जी को, इनके लिए तालियां हो जाए। कैन माइक प्लीज। गुड आफ्टरनून सर, हाउ आर यू? गया क्या माइक स्टार्ट से ही? वेर वी आर ऑलवेज लुकिंग सुपर फिट सर। पहले तो आपके नई इस पद्धति पर कंग्रेचुलेशंस पद्मश्री सर, थैंक यू सो मच। थैंक यू, बिग राउंड ऑफ अप्लॉज। आई नो यू आर अ वेरी हम्बल मैन एंड नो कि आप ये सारी चीजें आपकी लाइफ का एक हिस्सा बन चुके हैं। इनफैक्ट बिटवीन द एंटायर कास्ट देयर सो मेनी अवार्ड्स दैट यू ऑल हैव वन, बट इट मस्ट मेक यू फील हैप्पी आल्सो जब ऐसा एक ऑनर मिल जाता है आपको। आई एम श्योर यू मस्ट बी फीलिंग वेरी हैप्पी आल्सो नोइंग दैट दैट टाइटल इज देयर। नो नो, डेफिनेटली एनी काइंड ऑफ ऑनर इज ऑलवेज वेलकम, यू नो, बिकॉज ऑल द एक्टर्स एंड दे वर्क वेरी हार्ड, यू नो, दे पुट देमसेल्व्स ऑन द लाइन। One second. Where, you know, there are a lot of questions, there are a lot of apprehensions, there are a lot of confusion, conflict that they go through. But eventually, if they are honored at the end of the day, you know, it's always very humbling, it's very overwhelming for anybody. It's just that, you know, over the years, you learn how to, you know, control it, how to control your emotion, that's all. But the happiness is always there. Social media par we are always very happy, so I get very happy, you know, when something like this can happen and we can applaud someone like but you. But social media can be very unhappy too, you know, at times. So I don't think happiness is any, you know, is left on social media any longer. Yeah, so now I think many of us are actually thinking of going back to Telegram days. Ye character, you know, when I saw this, you know, the look of this film, the trailer, everyone looks bahut bahut mehnat wali film lag rahi hai. You know, 1975 ki emergency to be transported back in that time to ye language, ye look, it really looks like apart from Abhishek also, you know, everybody has really had to put in the hours for this role. Right. Is that incomplete? Would I be completely correct in saying that, you know, as much hard work put in by everybody, or was it Abhishek having to put in 30 hours extra a day? Yeah, see, it always starts with the writer and director. You know, a story, you know, takes a shape when the writer is you know, sitting on the table, or he's, you know, contemplating, and then from there the journey starts of the film, you know. And in this case, Abhishek himself was one of the writers, and Abhishek is not somebody who, you know, who just sits there or monitors the writing. He actually gets into the thick of it, you know. I came to know that he actually goes into the terrain and, you know, he learns the language, he interacts with the people, he becomes one of the villagers. So it, for any kind of a problem that an actor is going through or a unit problem is going through, they know one thing, that Abhishek knows everything, you know, he has all the solution for everything because he's already gone through it. Wow. You know, so it's that's quite remarkable for a writer director. I have been a fan of him. I was always a big fan. When I saw his film Ishqiya, that time when I was watching it in theater, I thought, you know, arey yaar ye bhi film chali gayi yahan se yaar. So you know, so I was always a big admirer of him as a writer director. You know, thank God I got a small chance in this film, but I made the most of it, believe me. That's fantastic to hear, Abhishek. High praise for you as well. Before we show your character promo, I want to know if you want to work with a director like Abhishek. Would Manoj Bajpayee WhatsApp him and say, "I loved your film. I want to work with you"? I have done it all my life, really, with the directors. This is a ritual that I follow every morning, and I'm very serious about it. That whichever film that I like, whichever director's work that I like, I always make it sure that I speak to them and let them know that I'm willing to work with them. You know, it's always better, yeah, because our industry is not Hollywood, which is spread out. You know, here, you know, if people are so close-knit, you know, they should know that, you know, you are willing to work with them as an actor, as an experienced actor. And then the, you know, ice breaks from there. Yeah, breaks totally. But in his case, I was hoping that, you know, one day Abhishek will offer me something, and the film landed up in my hand. And when I was reading, I said, "Why didn't you give me Sushant's role?" Let's see, the role sir has given you. Let's have a look at that character show. We made a little promo out of it. So if you could just join me on the side, and we'll show this entire character of Manoj sir. Before that, I must congratulate Ronnie and his team for Uri and the humongous success of it.
अब जो फाइनल प्रोडक्ट आ चुका है, वन लास्ट बिट फ्रॉम यू, क्या कहना चाहेंगे अपने कैरेक्टर के बारे में, जस्ट निकलते निकलते, यू नो, टू द ऑडियंस, व्हाट वुड यू लाइक टू से? द नेम ऑफ द कैरेक्टर इज मान सिंह एंड इट इज कमिंग इन द 25th ईयर ऑफ माय एग्जिस्टेंस इन दिस फिल्म इंडस्ट्री. व्हेन आई स्टार्टेड विद मान सिंह इन बैंडिट क्वीन, ओके, सो दैट वाज अ कैरेक्टर व्हिच वाज बेस्ड ऑन रियल लाइफ, बट दिस इज कंप्लीटली अ फिक्टिशियस कैरेक्टर. ही इज द रीजन फॉर द स्टोरी एंड हाउ शुड आई से, आई मीन, यू विल सी अ फर्स्ट डेकॉय इन, I've never heard of any dacoit who is actually so spiritual. Man Singh in this film is actually everything but cruel. You know, he's very spiritual. He is somebody who's wise and you know, giving gyan to everybody, to Sushant's character, and also he's the reason for this story. So I think he triggers off the amazing story that, you know, folds in the film. मैं ज़्यादा कुछ बोलूँगा नहीं आप लोगों को, बहुत ही कमाल की फिल्म है. मैं अपने दोस्तों को हमेशा कहता हूँ कि यार ये दिस इज़ वन ऑफ द फिल्म दैट आई एम सो प्राउड ऑफ इन माई फिल्मोग्राफी. इट्स अ क्लासिक. सोन चिड़िया इज़ नॉट अ फिल्म, इट्स बियॉन्ड अ फिल्म. थैंक यू अभिषेक. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू सो मच. प्लीज़ डू टेक अ सीट सर. या थैंक यू. Alright, ladies and gentlemen, अब मैं स्टेज पर बुलाना चाहूँगा एक ऐसे जनाब को जो जब भी मैं उनको देखता हूँ मुझे लगता है कि सर आई बेटर रीड अप माई डिक्शनरी, मेरे सारे शब्दकोश जो है बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए. वन ऑफ द फाइनेस्ट परफॉर्मर्स भारतीय पूरी फिल्म इंडस्ट्री में, हर चीज़ ये कर चुके हैं, हर एक अवार्ड जीत चुके हैं. आशुतोष राणा जी के लिए तालियाँ हो जाए स्टेज पर, मैं उनको बुलाना चाहूँगा. सर कैसे हैं? आनंद है. दो चीजें आपके साथ ऑलवेज रहेंगी सर, ये नेगेटिव कैरेक्टर्स जो आपकी आंखों के साथ रहते हैं जी, और दूसरी सर आपकी लैंग्वेज जी. क्योंकि क्या होता है कि कुछ लोग होते हैं जो नेगेटिव रोल्स को भी बड़े पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ करते हैं, तो मैं उनमें से एक हूँ सर. लेकिन भाषा को लेकर लोगों ने ऑलवेज थोड़ा सा डरे हैं आपसे, थोड़ा इंटिमिडेट हो जाते हैं कि क्या आशुतोष जी से बात हम कर पाएंगे कि नहीं. नहीं, ये मुझे लगता है कि ये सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि इतनी अंग्रेज़ी हमने सुन ली शुरुआत में. मैं घबरा रहा था बैठे बैठे कि कहीं अंग्रेज़ी में ना बोलना पड़ जाए, नहीं तो पत्ते खुल जाएंगे. लेकिन हिंदी हमारे सपनों की भाषा है, हिंदी हमारे अपनों की भाषा है, हिंदी हमारे देश की भाषा है, और हिंदी हमारे व्यवसाय की भाषा है. तो हिंदी हमारी आवश्यकता भी है, आदत भी है, मजबूरी भी है, संस्कृति भी है, तो फिर इसमें डरना क्या सर? दूसरे पर्सन को डर लग जाता है सर, आपसे नहीं डरे, आपके सामने जो खड़ा रहता है वो डर सकता है सर. हाँ, अगर अब जिस भाषा में हम सपने देखते हैं अगर उसी भाषा में डरने लगे तो फिर मुझे लगता है कि हम अपने ही सपनों से डर रहे हैं. ये रोल जो है सर एक अलग किस्म का रोल लग रहा है, हर कोई एक्साइटेड है इसको देखने के लिए. थोड़ी देर में हम ट्रेलर भी दिखाएंगे. जैसे कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, अभिषेक की प्लानिंग और प्रिपरेशन परफेक्ट रहती है जी, तो थोड़ा इसके बारे में बताएं बिफोर वी सी द प्रोमो. देखिए, अभिषेक चौबे को अगर हम आजकल इनिशियल्स का दौर चलता है तो ए फॉर अभिषेक एंड सी फॉर चौबे, तो ए सी अगर इनको कहा जाए तो मुझे लगता है कि ये उन व्यक्तियों में से हैं कि जैसी एयर वैसी कंडीशन, इसलिए इनको ए सी कहा जाता है. तो अभिषेक चौबे अपने आप में पूरे तैयार होते हैं, एक्टर्स को कुछ काम नहीं करना पड़ता है. एक्टर्स को अगर जो इनकी तैयारी है अगर एज इट इज़ उसको एग्जीक्यूट कर दें, एक मजदूर के जैसे, अपनी कलाकारी ना दिखाएं, मिस्त्री ना बने, मजदूर बनकर अगर कर दें तो आप देखेंगे कि बहुत शानदार इमारत खड़ी हो जाती है. तो मैंने बिल्कुल एक मजदूर के जैसे अभिषेक को फॉलो किया कि वो जैसा चाहते थे वैसा उनको देखता था, सुनता था, और उसके बाद उसको जैसा का तैसा उतार के रख देता था. प्रशंसा हमें मिलेगी. सुपर हाई प्रेज वंस अगेन. बिफोर वी शो प्रोमो, कंट्रोल फ्रीक है क्या? अगर बिल्कुल नहीं, नहीं बिल्कुल, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं. ये सबसे बड़े अभिषेक को आप लोकतांत्रिक तानाशाह मान सकते हैं. हाँ, कि मतलब एक ऐसा व्यक्ति है जो जिनकी फेस वैल्यू जो है वो बड़ी लोकतांत्रिक है, कि डेमोक्रेटिक आदमी हूँ लेकिन है डिक्टेटर अंदर ही अंदर. तो आदमी को ये लगता है कि नहीं, आपको पूरी स्वतंत्रता है, लेकिन एक समय के बाद आपको ये महसूस होता है कि आप बंधे हुए हैं जनाब. चलो बढ़िया सर, व्हाई डोंट वी जस्ट हैव अ लुक एट द प्रोमो. आशुतोष जी का कैरेक्टर का इंट्रोडक्शन हो जाए. कि बताने की जिम्मेदारी अभिषेक की है, और जैसा कि आपने देख ही लिया, ये जरूर कहूंगा कि एक एक्टर के बाद मुझे
मैं उन भाग्यशाली लोगों में से हूँ जिसको दुश्मन, संघर्ष और अब सूंज रैया जैसी फिल्मों में और इस किस्म के गुज्जर के जैसे कैरेक्टर्स करने के मौके मिले हैं, जो अपने आप में कल्ट होते हैं, क्योंकि एक्टर कल्ट नहीं होता, उसके कैरेक्टर्स कल्ट होते हैं। अगर वो आपके हिस्से में आ जाते हैं तो एक्टर्स कल्ट अपने आप हो जाते हैं। तो थैंक यू अभिषेक कि आपने एक कल्ट कैरेक्टर मुझे एक लंबे समय के बाद दिया और रोनी साहब आपने उसके ऊपर विश्वास किया। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत थैंक यू सो मच सर। आई जस्ट टेक द माइक, थैंक यू। अब एक और जनाब को मैं स्टेज पर बुलाना चाहूँगा। मैं तो बचपन से इनका बड़ा फैन रहा हूँ, जब ये दूसरे मीडियम्स पर भी होते थे और जब भी वो स्टेज पर आते हैं, जब भी वो टीवी पर आते हैं, जब भी वो बड़े पर्दे पर आते हैं, आई हैव टू से दिस जेंटलमैन इज अ ग्रेट एक्टर। रणवीर शौर्य का मैं स्टेज पर स्वागत करना चाहूँगा एक नए अवतार में। मैंने कभी भी इतने फॉर्मल अवतार में रणवीर सर को कभी देखा नहीं है। भाड़े के कपड़े हैं भाई। बट सो गुड टू सी यू रणवीर, मैं बहुत खुश हूँ। यू नो आई थिंक आप कमाल के तो एक्टर हैं ही, बीच में जब मन करता है आप दिख जाते हैं। खुशी के साथ कह सकता हूँ कि सब आपको यहाँ पे देख पा रहे हैं। सो जस्ट टू बी पार्ट ऑफ दिस फिल्म, कैसा लग रहा है? बहुत अरसे के बाद मुझे भी एक ऐसा रोल मिला है विच आई हैव टू से इट्स अ फिल्म विच आई ऑलवेज बी प्राउड ऑफ। सो थैंक यू अभिषेक फॉर गिविंग मी दिस पार्ट। इट्स आपके लिए लाइफ लाइन है, लीज ऑफ लाइफ है। थैंक यू रॉनी फॉर मेकिंग सच फिल्म्स। बस यही है, बहुत मज़ा आया। और जैसे मेरे से पहले जो दो दिग्गज महाशय यहाँ आ चुके हैं, जो कह चुके हैं कि ये एक मामूली फिल्म नहीं है, आई थिंक ये फिल्म के रिलीज़ के पहले कहना मुझे थोड़ा सुपरस्टिशियस सा लगता है कि ना कहूँ, बट फाइनली जब आप लोग फिल्म देखेंगे आपको भी ये एहसास होगा कि दिस फिल्म इज़ समथिंग विच विल गो डाउन इन हिस्ट्री। ऐसी फिल्म को देख करके लगता है कि बहुत मुश्किल फिल्म थी फिजिकली शूट करने के लिए। सो जब एक एक्टर ऐसी फिल्म के लिए यस करते हैं, आर यू प्रिपेयरिंग योरसेल्फ कि बॉस नेक्स्ट 2-3-4 महीने जो होंगे बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाले, एंड वी स्टिल हैव टू परफॉर्म विद ऑल दी यू नो इक्वेशंस एज फार एज एनवायरमेंट और ये सारी चीज़ें हैं, तो ऐसा माइंडसेट था? नहीं, ये तो मुझे लगता है कि एक वहम है लोगों के मन में कि फिल्म मेकिंग एक आसान चीज़ होती है। आई थिंक हर फिल्म के चैलेंजेस होते हैं। ये मेरा ख्याल दूसरी या तीसरी फिल्म है जो मैंने चंबल में शूट की है। बस इस फिल्म में इतना फ़र्क था कि हमने शुरुआत की सर्दी में और ख़त्म की गर्मियों में, और चंबल में बहुत ज़बरदस्त गर्मी भी पड़ती है और ठंड भी। तो जो उसकी उसके लिए तो हर एक एक्टर मैं मानता हूँ प्रिपेयर्ड होता है हार्डशिप्स के लिए, बट यही है कि एंड रिजल्ट, उस मेहनत का फल क्या मिलता है आपको, दैट बिकम्स पैरामाउंट। और जब ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है तो आदमी कुछ नहीं सोचता, कोई भी मेहनत, कोई भी ऐसी सेक्रीफाइस बड़ी नहीं लगती। मैंने सुना है जो मेरे को एक खूबसूरत सा व्हाट्सएप मिला था, जो कपड़े एक ही पूरे कपड़े में पूरी फिल्म शूट हुई है, हर किसी का जो एक है, फर्स्ट डे और लास्ट डे में वो कभी धुलने नहीं गया। नहीं, बट मुझे तो उसकी आदत है। मैं तो वैसे भी रियल लाइफ में सेम ही कपड़े मोस्टली पहनता हूँ और धो लेता हूँ शायद बीच में, बट मेरे कपड़े सेम ही होते। मैं जैसे जब कपड़े खरीदने भी जाता हूँ तो एक ही तरह की 6 टी-शर्ट्स, मतलब अलग अलग पैक ऑफ फाइव ऐसे ही, बिकॉज उसमें मैं टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं, टाइम और एनर्जी वेस्ट नहीं करता। तो मेरे लिए तो बहुत बढ़िया था ये कि एक ही कॉस्ट्यूम है तो ठीक है, कंटिन्यूटी याद रखने की, कोई अलग अलग चीज़ें याद रखने की जरूरत नहीं है। आई एम वेरी हैप्पी टू सी दिस न्यू एंड इम्प्रूव्ड अवतार ऑफ योर्स इन दिस सूट। भाड़े के कपड़े। आपके कैरेक्टर का प्रोमो जरूर देख लेते हैं प्लीज। जहाँ वकील सिंह का मैं ब्रीफली अगर कुछ बता सकूं ऑडियंस को, तो वो ये चेले चपाटे हैं मान सिंह के, ठीक उसी तरह जिस तरह मैं मनोज बाजपेयी जी का चेला चपाटा हूं, और वो उनके कह लीजिए राइट हैंड मैन हैं गैंग में। और फिल्म में जो मेरे कैरेक्टर का आँख है, आप कह सकते हैं कि यही है कि वो राइट हैंड मैन है कि लेफ्ट हैंड मैन है, ये आप फिल्म देख के आपको पता लगेगा। थैंक यू सो मच रणवीर, थैंक यू। और लेडीज एंड जेंटलमैन, जब ये पहली बार बड़े पर्दे पर आई थी मैंने सोचा था वाह व्हाट अ टैलेंट, व्हाट अ परफॉर्मर। उसके बाद उनके अवतार बदलते चले गए फास्टर देन, लोग ऑलवेज मुझे बोलते थे कि जो हीरो और हीरोइंस के अवतार होते हैं ना बॉलीवुड में कोई चेंज नहीं करता है, बाकी सारे कैरेक्टर्स इर्द गिर्द चेंज होते रहते हैं, बट आई एम सो प्राउड ऑफ द परफॉर्मर दैट भूमि इज। हर बार वो अपने आप को यू नो शी स्ट्रेचेस हरसेल्फ टू द लिमिट, तो सिर्फ इसी के लिए द नो फियर दैट शी हैज, इसी के लिए आई एम अ ह्यूज फैन ऑफ भूमि पेंडेकर, और उनके लिए तालियां हो जाए यहीं स्टेज पर, अभी मैं बुलाना चाहूंगा उनको। Hello everyone, hi Sunil. What is true? Har baar you have a no fear policy, aur
बॉलीवुड में आके एक्टर्स यू नो कई बार थोड़ा हो सकते हैं डर के कि क्या मेरा अवतार जो वो वाला पसंद आया, आपके तो हर अवतार को लोग पसंद कर रहे हैं, बट थोड़ा सा फियर कभी रहता है? नहीं यार, आई थिंक मैं किसी अवतार के पीछे नहीं भाग रही हूँ, ऑनेस्टली मैं कहानी के पीछे भागती हूँ. और अगर आपकी कहानी स्ट्रांग हो, आपके पास एक डायरेक्टर हो, डायरेक्टर और राइटर आपकी फिल्म का एंकर होते हैं, तो आप उन्हीं के ऊपर अपना पूरा फेट डालते हो. एंड एवरी टाइम टच वुड टिल नाउ इट हैज़ वर्कड आउट. एंड अगर मैं सोनचिड़िया के बारे में बात करूँ, ये एक ऐसी कहानी थी जब अभिषेक सर ने मुझे पहली बार बोला कि यू नो मैं एक फिल्म डायरेक्ट कर रहा हूँ, आई वेंट वीक इन माय नीज, क्योंकि ये मेरे बकेट लिस्ट पे थे हमेशा. और मैंने कहा यार अभी तक, तब तक मेरी कोई फिल्में आई नहीं थी दम लगा के हैशा के अलावा. फिर मैं गई, मैंने नरेशन सुनी और उन्होंने कहा कि एक डकॉइट ड्रामा है. मैंने कहा मैं क्या करूँगी इसमें. बट जब कहानी सुनी मुझे लगा कि यार ये फिल्म छोड़ नहीं सकते हैं. यू नो मुझे बहुत ही एक डीप सेंस ऑफ लॉस हो रहा था सोच के भी कि यू नो इज़ देयर एन ऑप्शन, शुड आई नॉट डू इट. लेकिन जैसे ही कहानी ख़त्म हुई मैंने कहा कुछ हो जाए जो हो ये तो करनी है. एंड आई एम वेरी हैप्पी, आई लव द वे द फिल्म हैज़ टर्नड आउट. इट इज़ इट्स सो डिफरेंट, इट इज़ इट्स It's very enriching for me as an actor to be a part of this film. As a viewer only, I'm getting so excited looking at that. But aapka wo wala avatar aur ye wala avatar to zameen aasman ka farak hai. So aapke liye how is it? Ek to language itni mushkil, aur main samajh sakta hu ki agar aapne kuch ekad shabd eda teda bol diya to Abhishek sir ne to shot rok diya hoga. To language, you know, to chambal ke bare mein hum sabne suna to hai lekin jante bahut kam iske bare mein. तो इसके कैरेक्टर को जीने के लिए काफ़ी मेहनत लगी? जी, बहुत मेहनत की थी. जब इनिशियल मीटिंग्स ही हुई थी तभी अभिषेक सर ने कह दिया था कि देखो मेहनत तो हर एक्टर करता है अपनी फिल्म के लिए, लेकिन इस फिल्म के लिए ना तुम्हें इमोशनली फिजिकली और मेंटली बहुत स्ट्रांग बनना पड़ेगा, तभी हम ये एक्सपीरियंस साथ में अच्छे से सर्वाइव कर पाएंगे. एंड उन्होंने इतनी सख्त ट्रेनिंग हमें दी थी. हमने करीब फिल्म शुरू होने के 2 महीने पहले हमारा काम शुरू कर लिया था. और बुंदेलखंडी जो बोली है शुरुआत में, हमें लगा कि ठीक है, मतलब समझ तो ऑफकोर्स आती है पर बोल पाएंगे या नहीं. बट अल्टीमेटली जब तक हम सेट पहुँचे हम सब उसी में बात कर रहे थे, एडीज़ भी उसी में बात कर रहे थे, अभिषेक सब भी लगे हुए ये करेगो ये हो ना हो. मैंने कहा बट ऐसी माहौल होना चाहिए, देन यू डोंट फील लाइक यू शूटिंग अ फिल्म ओनली. एग्जैक्टली एग्जैक्टली, बट देयर वाज अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क एंड राइटली सो. ये एक ऐसी स्क्रिप्ट है जिसमें अगर आपने एक सर्टेन अमाउंट ऑफ प्रिपरेशन ना की हो, एंड कंसिडरिंग आई एम वेरी न्यू एज एन एक्टर, यू नो मेरी जर्नी काफ़ी शॉर्ट रही है, नॉट लाइक दीज अमेजिंग पीपल सिटिंग ओवर हियर. तो हार्ड वर्क बहुत था और डिफ़िकल्टीज़ भी थी, लेकिन जब हम शूट करते थे तब कुछ ना वेदर ना जो माहौल एनवायरनमेंट कुछ टफ नहीं लगता था, क्योंकि हमने अपने आप को इतना अच्छा प्रेप किया था. इनफैक्ट आई फील द एनवायरनमेंट जस्ट एडेड ऑन टू आर कैरेक्टर्स. एंड हमने इतने मज़े किए शूट करते हुए, मतलब आप समझो हम 20 मिनट अंदर एक लोकेशन में चल के जा रहे हैं और एक एनिमल काकसिया पड़ा हुआ है, आगे जा रहे हैं कहीं कोई कट लग रहा है, लेकिन कभी किसी ने कंप्लेन नहीं की. यू नो द कंडीशंस वर हार्श, बट द लव एंड द ब्रदरहुड एंड द सिस्टरहुड दैट वी हैड ऑन दिस फिल्म वाज जस्ट outstanding. ये एक अच्छे डायरेक्टर और प्रोड्यूसर की वजह से ऑलवेज होता है. Cool. और कास्ट एकदम परफेक्ट है. लेट्स हैव अ लुक एट द कैरेक्टर प्लीज. वी'd लव टू सी हर प्रोमो.